फाइनाली फ्रेंड्स दादा अबे आमर नदी को जाऊँच साइकेल देखी पार्टी। तो चलते देखिए आज केते माछ लगी आपको देखा जाऊँगी। तो वीडियो कंटिन्यू करंतु फ्रेंड्स आज केते माछ लगी आपण मैंने देखिपारे। ये हूँ बिल आमर साइड अच्छी धान गछ आुड़ारे जे दादा चलिकी जाऊँच। देखो यहाँ हूँ बड़ नदी फ्रेंड्स आपन को प्रथमे देखई तो आज आउ थे देखई दूसरी आज केते माछ लगी। प्रोसेसटा बहुत सुंदर भाव में होती फ्रेंड्स आपण मैंने भी जब करने चाहते करें प्रोसेस टी भल भाव में देखूँ। देखो यहाँ टोटाल हूँ नदी एपटे सब बाउंस छेक अच्छी आपन को नेक्स्ट वीडियो रे कही केमती केमती अच्छी। तो आज टोटाली आपन को देखा पुणी थे देखिपारे नदी उपर केमती छेक होती टोटाली। देखो बहुत सुंदर भाव में दादा आमर प्रोसेस टी करी। साइड रे पानी टी जाऊँगी फ्रेंड्स। चलते देखिए एबे खली भी आमर दादा केमी खलुंट देखु रस्सी सब बड़ बड़ लंबा लंबा रस्सी बंधा है फ्रेंड्स देखिपारे गोटा रस्सी एपटे अच्छी आमर कहणिया देखो केते बड़ जानेघाट। एबे गोटे साइड खोला सरी जाइए रस्सी एबे एपटटा खोलिया फ्रेंड्स। खोला ऑलरेडी सरीगला फ्रेंड्स एबे कहणिया आमर बड़ कहणिया देखिपारे केते बड़। तो ताको एबे नहीं कि आमे साइड रे माछ केते लगी आपन को देखा जाऊँगी। चलते देखा से ढाड़ा को माछ लगी आपन को कहवाक जाऊँगी। आज भेराइटी प्रकार नदी में माछ लगती फ्रेंड्स ना भी पूरा अलग प्रकार। आज देखिए को माछ लगी कितने बड़ कहणिया देखिपारे बोहिबा भी कष्टकर फ्रेंड्स विराट बड़। सिस्टमेटिक भी पूरा ढाड़ापी कराई खालटे माछ जमती कुआडे जीवेनी। वाओ बढ़िया बढ़िया माछ लगी फ्रेंड्स देखिपारे कंकड़ा भी लगी। ये जो लंबा लंबा माछ गुड़ाक यहाँ हूँ बाईर कहते फ्रेंड्स बाईर माछ आमर मगुर लगी कि देखिपारे मगुर छुआ कौड़ा यहाँ जो अच्छा बाईर माछ अच्छा तोरी माछ अच्छा फ्रेंड्स भेराइटी प्रकार नदी में माछ लगे। आज वीडियो ये एंड कर फ्रेंड्स नेक्स्ट ब्लॉग रे पुणी देखा आज मत विदाई दिंतु। तो चलतु जय जगन्नाथ वंदे मातरम टाटा बाय बाय।